بسم الله الرحمن الرحيم وإذا انتفى الإعراب لفظا فيهما والقرينة أو كان الفاعل مزمرا متصلا أو وقع مفعوله بعد إلا أو معناها وجب تقديمه. فاعل کی تعریف کے بعد اس کے احکامات کا آغاز کیا تھا. یہاں سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے فاعل کا ایک اور حکم بیان فرمایا ہے. کوشش کریں بلکہ اپنے اوپر لازم اور ضروری سمجھیں کہ متن اور خاص طور پر متن کی ایسی صورتیں جیسے یہ ہیں ان کو آپ مثال سمیت زبانی یاد کریں. وفاق کے پیپر میں بعض مرتبہ صرف ایسے بھی آ جاتا ہے کہ یہ فاعل کو وجوبی طور پر مقدم کرنے کی صورتیں, مفعول کو وجوبی طور پر مقدم کرنے کی صورتیں, مبتدا کو وجوبی طور پر مقدم کرنے کی صورتیں, یہ اس طرح کی جو ہے جو تین یا چار یا پانچ صورتیں ہوتی ہے تو چونکہ وہ مکمل سوال کی صورت بن سکتی ہے اس وجہ سے اس کو صرف اس انداز سے بھی پوچھا جا سکتا ہے. اور مدرسے کے امتحانات میں بھی اسی طرح کے سوال آ جاتے ہیں جن کا تعلق صرف متن کے ساتھ ہوتا ہے. تو اس وجہ سے متن کا آپ لوگ کوشش کریں کہ زبانی ہو. ابھی تک متن میں کیا پڑھا ہے کہ جی مرفوعات کی کیا تعریف ہے, مرفوعات کے بعد پڑھ لیا فاعل کی کیا تعریف ہے, پھر اس کے بعد پڑھ لیا کہ فاعل میں اصل کیا ہے, اور آج آپ پڑھ رہے ہیں کہ فاعل کو مقدم کرنا ضروری ہے کتنی جگہوں پر اور کیوں. ابھی تک آپ لوگوں نے چار یا پانچ باتیں پڑھی ہیں شروع کتاب سے لے کر آخر تک جو متن میں ہے. تو اس وجہ سے متن کا آپ کوشش کریں اپنے اوپر لازم اور ضروری کریں کہ متن کو یاد رکھنا ہے, اور اس کی دہرائی ویسے ہی کرتے رہیں جیسے آپ لوگ نحومیر کو یاد کیا کرتے تھے, تاکہ جو بنیادی نحوی مسئلہ ہے وہ آپ کے ذہن میں وہ پکا بھی ہو جائے اور ضرورت کے وقت وہ مستحضر بھی ہو. باقی ہر کتاب کی اپنی خصوصیات ہوتی ہیں جو یاد نہیں ہو سکتی. شرح جامی جیسے آپ لوگ پڑھ رہے ہیں کہ ہر ہر لفظ کے نیچے جو ہے وہ پورا ایک مستقل مسئلہ ہے, تو لہٰذا وہ تو یاد نہیں ہونا. لیکن فقہ کی جو ہے نحو کی جو بنیادی کافیہ کی جو عبارت ہے وہ عبارت کا جو مسئلہ ہے وہ اس کا آپ کو جو ہے وہ استحضار ضروری ہے. تو کوشش کریں کہ جو متن جو ہے وہ کم از کم اس کا جو مسئلہ ہے وہ آپ کو زبانی یاد ہو, اور اس سے آپ کو فائدہ بہت ہوگا. اگر آپ کو صرف متن زبانی یاد ہے اور متن کے قواعد اور یاد ہے تو امید ہے کہ صرف اسی کو سامنے رکھ کر انشاءاللہ آپ سالانہ امتحان میں بھی اگر پاس نہیں ہوں گے تو پاس ہونے کے بہت زیادہ قریب ہو جائیں گے صرف متن کو لے کر. شرح کی جو وضاحتیں ہیں, دوسری جو چیزیں ہیں وہ الگ جگہ, ٹھیک ہے. لیکن ایک بندے نے پاس ہونا ہے, وہ کہتا ہے کہ جب میں پاس ہی ہو جاؤں تو اس کے لیے سب سے بنیادی چیز کیا ہے, وہ متن ہے. اگر متن ہے تو وہ اس کے کم از کم 20-25-30 نمبر اس کے جو ہے وہ متن سے بن ہی جائیں گے, کم از کم اتنی مقدار میں متن کا حصہ وہ آ ہی جاتا ہے. تو اس وجہ سے اس کو آپ جو ہے وہ نظر انداز نہ کریں. تو وَإِذَا انْتَفَى الْإِعْرَابُ لَفْظًا فِيهِمَا وَالْقَرِينَةُ سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے فاعل کا ایک اور حکم بیان فرمایا ہے, اور وہ یہ ہے کہ کون کون سی صورتیں ایسی ہیں جہاں پر فاعل کو مفعول سے مقدم کرنا واجب ہے. چار صورتیں ماتن نے یہاں پر ذکر فرمائی ہیں کہ چار صورتوں میں فاعل کو مقدم کرنا مفعول سے یہ واجب ہے. سب سے پہلی صورت, پہلے متن کا خلاصہ پھر اس کے بعد اس کی وضاحت پڑھیں گے. پہلی صورت یہ ذکر کی ہے وَإِذَا انْتَفَى الْإِعْرَابُ لَفْظًا فِيهِمَا وَالْقَرِينَةُ. پہلی صورت یہ ہے کہ ہر وہ مقام جہاں پر فاعل کی فاعلیت اور مفعول کی مفعولیت پر کوئی لفظی اعراب اور کوئی لفظی یا معنوی قرینہ دلالت نہ کرے, فاعل اور مفعول کے لیے جو لفظ استعمال ہو سکتے ہیں دونوں ایسے ہیں کہ جو فاعل بھی بن سکتے ہیں مفعول بھی بن سکتے ہیں, دونوں ایسے ہیں کہ جن میں کیا ہے فاعل بننے کی بھی صلاحیت ہے اور مفعول بننے کی بھی صلاحیت ہے. فاعل کون ہے اس پر کوئی لفظی اعراب نہیں ہے, نہ مفعول پر دلالت کرنے والا کوئی لفظی اعراب ہے, نہ اور نہ ہی کوئی لفظی یا معنوی قرینہ ہے.
तो पहली सूरत क्या हो गई, हर वो मकाम जहाँ पर फ़ाइल की फ़ाइलियत और मफ़ूल की मफ़ूलियत पर कोई लफ्ज़ी एराब या फिर कोई लफ्ज़ी या मानवी करीना दलालत ना करे, वहाँ पर फ़ाइल को मुकद्दम करना वाजिब है। बात समझ आ गई, पहली सूरत ये है। दूसरी सूरत ये है कि फ़ाइल ज़मीरी मुत्तसिल हो। क्या है? फ़ाइल क्या हो? ज़मीरी मुत्तसिल हो। तो जब फ़ाइल ज़मीरी मुत्तसिल होगा तो वहाँ पर भी फ़ाइल को मुकद्दम करना ज़रूरी है। पहले सूरत की मिसाल देख लें, जैसे इसम मकसूर हो गया। क्या हो गया? इसम मकसूर है, जैसे आम तौर पर मूसा, ईसा, इस तरह के अल्फाज इसमें आ जाते हैं जिसका एराब जो है वो क्या होता है, तकदीरी होता है, और दोनों फ़ाइल बनने की भी सलाहियत रख रहे हैं। तो लिहाजा आप कह देते हैं ज़रबा मूसा ईसा, ज़रबा मूसा ईसा। अब देखें, मूसा और ईसा ये दोनों ऐसे लफ्ज़ हैं जिस पर लफ्ज़ी तौर पर एराब नहीं आ सकता, कोई लफ्ज़ी और मानवी करीना भी नहीं है कि ये फ़ाइल कौन है या मफ़ूल कौन है। इस वजह से यहाँ पर जो फ़ाइल होगा उसको मुकद्दम करना वाजिब होगा, वगरना बात उलट हो जाएगी कि जी जो मफ़ूल है उसको फ़ाइल बना देंगे, जो फ़ाइल है उसको मफ़ूल बना देंगे। दूसरी सूरत आप लोगों ने पढ़ ली कि हर वो मकाम जहाँ पर फ़ाइल जो है वो क्या हो, ज़मीर मुत्तसिल हो। ज़मीर मुत्तसिल के आगे इशारे ने वजाहत फरमाई, चाहे वो बारिश शक्ल में हो या मुस्ततिर शक्ल में हो, दोनों सूरतों में। जैसे ज़रबतु ज़ैदन, मिसाल क्या दी है शारह ने, ज़रबतु ज़ैदन, ये यहाँ पर दूसरी सूरत हो जाएगी। तीसरी सूरत यह है कि हर वो मकाम जहाँ पर मफ़ूल इल्ला के बाद वाक़ हो। हर वो मकाम जहाँ पर मफ़ूल इल्ला के बाद वाक़ है, और ये जो इल्ला है ये फ़ाइल और मफ़ूल के दरमियान में हो। सूरत क्या बन जाएगी? हर वो मकाम जहाँ पर मफ़ूल इल्ला के बाद वाक़ हो, और इल्ला कहाँ पर है? फ़ाइल और मफ़ूल के दरमियान में। यानी सूरत ऐसी है कि पहले फ़ाइल है, फिर इल्ला है, और फिर उसके बाद मफ़ूल है। ये शर्त इस वजह से लगाई है कि बाज़ मरतबा मफ़ूल को इल्ला समेत उठाकर फ़ाइल से पहले ले आते हैं। ये वैसे समझ ले, आखिर में इस पर जो है वो बात आएगी कि ये शर्त क्यों लगाई है। तो सूरत क्या है कि जी मफ़ूल इल्ला के बाद वाक़ हो, और इल्ला फ़ाइल और मफ़ूल के दरमियान में वाक़ है। तरतीब क्या है? पहले फ़ाइल है, फिर उसके बाद इल्ला है, और फिर उसके बाद मफ़ूल है। ये शर्त लगाना ये इस वजह से ज़रूरी है, आगे इसकी वजाहत आ रही है, कि बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि मफ़ूल को इल्ला समेत उठाकर कहाँ ले जाते हैं? फ़ाइल से पहले ले जाते हैं। तो ये शर्त इस वजह से लगाई है। तीन सूरतें हो गई। जैसे इसकी मिसाल दे के मा ज़रबा ज़ैदुन इल्ला अमरन, मा ज़रबा ज़ैदुन इल्ला अमरन, इसमें जैद पहले आ गया, फिर इल्ला आ गया, फिर अमरन आ गया, तो अमरन इल्ला के बाद वाक़ है, और इल्ला फ़ाइल और मफ़ूल दोनों के दरमियान में वाक़ है। लिहाजा यहाँ अमर को बाद में और जैद को पहले ज़िक्र करना ज़रूरी है। आखिर सूरत यह है कि हर वो मकाम जहाँ पर मफ़ूल माने इल्ला के बाद वाक़ हो। जहाँ पर मफ़ूल माने इल्ला के बाद वाक़ हो, अब जाहिर है इल्ला तो नहीं होगा, इल्ला का जो माना है उसकी अदायगी करने वाला कोई और लफ्ज़ होगा। हाँ, जैसे इसकी मिसाल इन्होंने दी है इन्नमा ज़रबा ज़ैदुन अमरन। माने इल्ला का मतलब यह है कि जैसे इल्ला का माना है वही माना उसका हुई हो। इन्नमा और इल्ला के दरमियान एक जो है वो इश्तराक है, वजह मुश्तरक है, और वो ये है कि ये दोनों हसर के लिए आते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह का माना हम क्या करते हैं? सिवाय अल्लाह ताला के कोई इबादत के लायक नहीं है। और इन्नमा ज़रबा ज़ैदुन अमरन का माना हम क्या करते हैं? बेशक सिवाय इसके नहीं, इसका भी यही तर्जुमा किया जाता है। तो जैसे इल्ला हसर के लिए आता है, वैसे ही इन्नमा भी किसके लिए आता है? हसर के लिए। अब इन्नमा में देखें कि इन्नमा पहले है, ये दरमियान में नहीं है कि फ़ाइल और मफ़ूल के दरमियान में। फिर इसमें तरतीब होगी कि पहले फ़ाइल हो और बाद में क्या हो? मफ़ूल हो। मफ़ूल दूसरी जगह पर आ रहा हो तो उसको दूसरी जगह पर ही रखना ज़रूरी है, उसको फ़ाइल से मुकद्दम
नहीं कर सकते। तो आखिरी सूरत ये पढ़ ली कि हर वो मकाम जहाँ पर मफ़ूल माने इल्ला के बाद वाक़े हो, लिहाजा वहाँ पर भी फ़ाइल को मुकद्दम कर देना ये ज़रूरी है। जैसे इन्नमा ज़रबा ज़ैदुन अमरन, इसमें इन्नमा ये इल्ला का माना दे रहा है और ये ज़ैद पहले आया और अमरन बाद में, लिहाजा अमरन को बाद में और ज़ैद को पहले नंबर पर ज़िक्र करना ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है ये फिर बाद में इसकी वजाहत आएगी। तो चार मकाम हैं जहाँ पर फ़ाइल को मफ़ूल से मुकद्दम करना वाजिब है। आसान है ना, याद हो जाएगी सूरतें। अब देखें शरह के अंदर इसकी वजाहत क्या है। वाइज़न तफल एराब, जब एराब मुंतफ़ी हो जाए, जब एराब मुंतफ़ी हो जाए, ये पहले ही लफ्ज़ पर एतराज़ हो गया कि जी एराब तो कभी मुंतफ़ी हो ही नहीं सकता। जब आपने कह दिया कि वो फ़ाइल है, जब कह दिया कि क्या है फ़ाइल है, मतलब उससे पहले आमिल है और जहाँ पर आमिल होगा वहाँ पर तो एराब का होना ज़रूरी है। इससे पहले आप लोग वजाहत से पढ़ चुके हो कि एराब की शक्लें मुख्तलिफ हो सकती हैं, लेकिन जहाँ आमिल होगा वहाँ एराब का होना आपने पढ़ लिया। लफ्ज़ी एराब होता है, तकदीरी होता है, लफ्ज़ी आएगा, लफ्ज़ी नहीं आ सकता तकदीरी आएगा, तकदीरी नहीं आ सकता महलन आएगा, लेकिन जब आप किसी को आमिल के साथ जोड़ लें तो वो एराब से खाली नहीं हो सकता। तो फिर ये आपने कह दिया जब एराब मुंतफ़ी हो जाए, तो जब फ़ाइल भी बना दिया और इधर कह दिया कि जी एराब मुंतफ़ी हो जाए, तो ये तो दोनों के दरमियान क्या है, तनाक़ुज़ है। एतराज़ की समझ आ गई। मातिन ने कहा जब एराब मुंतफ़ी हो जाए, शारह की तरफ से मोतरस की तरफ से एतराज़ आया कि जी एक मुअरब इसम से एराब तो कभी मुंतफ़ी हो ही नहीं सकता, लफ्ज़न होगा नहीं तो तकदीरन होगा नहीं तो महलन होगा, ऐसे तो हो नहीं सकता कि उसका एराब मुंतफ़ी हो जाए, तो फिर ये बात कैसे दुरुस्त है। उसका जवाब दिया कि जी यहाँ मुतलकन एराब मुराद नहीं है जो तकदीरन या महलन या लफ्ज़न तमाम को आम हो, बल्कि यहाँ पर सिर्फ लफ्ज़न एराब मुराद है जो वज़ई एतबार से फ़ाइल की फ़ाइलियत और मफ़ूल की मफ़ूलियत पर दलालत करे। और ऐसा एराब कौन सा होता है, लफ्ज़ी होगा। ऐसा एराब क्या होगा, मतलब जो तकदीरी एराब है या फिर महलन जो एराब है वो क्या हो जाएंगे, वो खारिज हो जाएंगे कि यहाँ वो मुराद नहीं है, यहाँ एराब की सिर्फ वो शक्ल मुराद है जो ज़ाहरी तौर पर नज़र आए, ज़ाहरी तौर पर क्या हो, महसूस हो। तो फरमाया व इज़न तफल एराब, जब एराब मुंतफ़ी हो जाए, एराब मुंतफ़ी होने का क्या मतलब, अद्दालु अला फ़ाइलियतिल फ़ाइली व मफ़ूलियतिल मफ़ूली बिल वज़ई, क्या फरमाया, जो वज़ई एतबार से फ़ाइल की फ़ाइलियत और मफ़ूल की मफ़ूलियत पर दलालत करने वाला हो, ठीक हो जाएगा। और वज़ई एराब कौन सा होता है, वज़ई एराब वही होता है जो हमें लफ्ज़ों में नज़र आ रहा होता है। ये आगे लफ्ज़न का लफ्ज़ भी इसके साथ आ गया, फ़ी हिमा दोनों में, किस में, दोनों में। अब फ़ी हिमा में जो हुमा ज़मीर है उसका ताल्लुक किससे है, फ़ाइल से और मफ़ूल से। अब इस पर एतराज़ हो जाएगा कि जी फ़ाइल का तो पहले ज़िक्र है लेकिन मफ़ूल का किसी जगह पर ज़िक्र आया, बोलो अभी तो मफ़ूल के बारे में हमने कुछ पढ़ा ही नहीं है मतन में, तो इस वजह से वहाँ तो इसका कोई तस्किरा नहीं है। तो फ़ी हिमा की जो हुमा ज़मीर है इसके मर्जे की दो चीज़ें हैं, एक फ़ाइल है और दूसरा, फ़ाइल का तो माकबल में तस्किरा आया लेकिन मफ़ूल का माकबल में कोई तस्किरा नहीं है, तो फिर उसकी तरफ ज़मीर कैसे लौटाई जा सकती है। एतराज़ हो गया। इसका जवाब ये है कि जी इससे पहले भी आप लोग पढ़ चुके हो कि मर्जे का सरीही होना कोई ज़रूरी नहीं है, हाँ ज़िमनन भी हो सकता है। अब ज़िमनन कैसे होगा, तो उसके लिए मुसन्निफ़ रहमतुल्लाहि अलैह ने, शारह रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया कि जी फ़ी हिमा में जो फ़ाइल है उसका तो माकबल में सराहत के साथ ज़िक्र है, ठीक है, लेकिन जो मफ़ूल है, मफ़ूल का देखे माकबल में दो मिसालें दी हैं मातिन ने, वल असलु अय्यल यल फ़ैल के बाद दो मिसालें दी हैं, एक जायज़ हो रहे को, दोनों मिसालों में फ़ाइल भी है मफ़ूल भी है। माकबल में मातिन ने दो मिसालें दी हैं, पहली मिसाल है ज़रा ब ग़ुलामहु ज़ैदुन, दूसरी मिसाल है इम्तनाअ
ज़रबा ग़ुलामुहु ज़ैदन। इस इन दोनों मिसालों में फ़ाइल का भी ज़िक्र है और मफ़ूल का भी ज़िक्र है। तो मतलब ज़िमनन माकबल में मफ़ूल का भी ज़िक्र हो गया। ऐसे ही है ना, फ़ाइल का तो सराहतन ज़िक्र है लेकिन इन मिसालों के ज़िमन में मफ़ूल का भी ज़िक्र आ गया। लिहाजा ज़मीर लौटाने के लिए इतना तज़किरा होना ये क्या है, ये काफ़ी है। तो एतराज़ की समझ आ गई कि ये जो फ़ी हिमा है इसका मर्जे दो चीज़ें हैं, फ़ाइल है मफ़ूल है। फ़ाइल तो माकबल में मज़कूर है लेकिन मफ़ूल का माकबल में कोई तज़किरा नहीं। उसका जवाब पढ़ लिया कि हाँ ऐसे ही है, फ़ाइल का तो सराहतन ज़िक्र है, मफ़ूल का सराहतन ज़िक्र नहीं है, लेकिन मफ़ूल वो मिसालों के ज़िमन में मौजूद है, इस वजह से वो ज़मीर लौटाने के लिए काफ़ी है। देखिए फ़ी हिमा, अब हुमा ज़मीर का मर्जे भी मुतय्यन कर रहे हैं और उसका तस्किरा भी मुतय्यन कर रहे हैं। फ़ी हिमा ऐ फ़िल फ़ाइली, यानी उस फ़ाइल में अलमुतकद्दिमी ज़िक्रुहु सरीहन वफ़ी ज़िमनिल अम्सिलति। फ़ाइल का ज़िक्र माकबल में दो तरह से है, अलमुतकद्दिमी ज़िक्रुहु, जिसका ज़िक्र पहले हुआ है मुतकद्दिम है सरीही तौर पर, वफ़ी ज़िमनिल अम्सिलति और मिसालों के ज़िमन में। फ़ाइल का तस्किरा दोनों तरह आ गया। वल मफ़ूली, और वो मफ़ूल, और मफ़ूल में अलमुतकद्दमी ज़िक्रुहु, मुतकद्दम या मुतकद्दिम कोई बना ले, अलमुतकद्दमी ज़िक्रु, अलमुतकद्दमी ज़िक्रुहु, जिसका तस्किरा मुतकद्दिम है, फ़ी ज़िमनिल अम्सिलति, मिसालों के ज़िमन में। बात वाज़ेह है ना, आसान है। वल करीना, तो और करीना, अब करीना के बाद आगे शारह ने इबारत ज़िक्र की है, अल अमरुद्दालु अलैहिमा ला बिल वज़ई। ये वाली इबारत इसी तरह अल इराब के बाद अद्दालु अला फ़ाइलियत अल फ़ाइली व मफ़ूलियत अल मफ़ूली बिल वज़ई लफ़्ज़न, ये वाली इबारत, ये दोनों मिलकर भी एक एतराज़ का जवाब हम बना सकते हैं और अलग अलग, जैसे माकबल में हमने पढ़ लिया कि एराव के बाद वो इबारत क्यों निकाली है, अलग भी हम कर सकते हैं। इज़ला युआहदो से आगे मुस्तकिल उस एतराज़ को ज़िक्र करके उसकी वजाहत फरमाई। वो ये है कि आप लोगों ने पहले सूरत पढ़ ली, एतराज़ को समझे, पहले सूरत पढ़ ली कि हर वो मकाम जहाँ पर फ़ाइल की फ़ाइलियत मफ़ूल की मफ़ूलियत पर एराब भी मुंतफ़ी हो और करीना भी मुंतफ़ी हो। बाज़ हज़रात ने ये फरमाया है कि ये करीना का जो लफ्ज़ है ये आम होता है, ये एराब और गैर एराब हर सूरत को शामिल होता है। बाज़ हज़रात ने करीना की वजाहत में ये बात फरमाई है कि ये जो करीना है ये एराब को भी शामिल है और एराब के अलावा अगर कोई चीज़ दलालत करे उसको भी शामिल है। तो एतराज़ क्या बना कि जी जब करीना एराब को भी शामिल है, गैर एराब को भी शामिल है, तो फिर ये यहाँ पर एराब के लफ्ज़ की कोई ज़रूरत ना रही। इतनी बात कह देते व इज़न तफ़त अल करीना, तो जब करीना मुंतफ़ी हो जाए तो ये एराब का लफ्ज़ इसकी ज़रूरत नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है, करीना का लफ्ज़ एराब को भी शामिल है, करीना का लफ्ज़ हो। हाँ आप कहते हैं मर्द आए थे, क्या कहते हैं, हाँ मर्द आए थे और दरमियान में यमान भी आया था, इसका क्या मतलब है, मतलब आपको यमान के मर्द होने में शक है, हैं? आप कहते हैं मर्द आए थे और बोले ना, यही होगा कि जी मर्द में तो यमान भी शामिल है, उसको अलग से जिक्र करने की कोई ज़रूरत है। तो जब एक लफ्ज़ ऐसा बोला जाए जो आम हो, जिसमें सारी चीज़ें आती हैं, तो फिर वही एक लफ्ज़ काफ़ी होता है मशकूक बनाने के लिए, उसका नाम लेने की क्या ज़रूरत है। तो करीना और एराब ऐसे ही है, करीना ये आम है जो एराब को भी शामिल है और गैर एराब को भी शामिल है। तो फिर जब करीना के लफ्ज़ को ज़िक्र करना था तो फिर एराब को ज़िक्र करने की क्या ज़रूरत थी। बाज़ मरतबा बात समझाने के लिए ज़ाहरी मिसाल की ज़रूरत पड़ती है, इससे आप लोग नाराज़ ना होना कि पता नहीं क्या कर रहे हैं उस्ताद जी, क्यों ये मान, ठीक है। तो ये एतराज़ की समझ आ गई, करीना आम है, एराब को भी शामिल है, गैर एराब को भी, तो सिर्फ करीना का लफ्ज़ काफ़ी था, एराब की कोई ज़रूरत नहीं थी। उसका जवाब यह है कि नहीं जी ऐसे नहीं है, ऐसे करीना और एराब में बहुत फ़र्क है। क्या फ़र्क है,
फ़र्क ये है कि एराब ऐसी चीज़ है जो वज़ई है, एराब ऐसी चीज़ है जो क्या है, जिसको मुस्तकिल वज़ा किया जाता है, जिसको मुस्तकिल तौर पर मुतायन किया गया है इस बात पर दलालत करने के लिए। अब आप लोगों ने पढ़ा नहों में कि जी ज़म्मा की दलालत हालत रफ़ी पर है, हाँ, नसब ज़बर की दलालत हालत नस्बी पर है, जर और जो कसरा है उसकी दलालत, ये मुतायन किए गए हैं, ये वज़ई चीज़ें हैं, और जो करीना होता है वो वज़ई नहीं होता, उसको मुस्तकिल वज़ा नहीं किया जाता। एक ही चीज़ है एक जगह पर, वो एक निशानी है, एक चीज़ की निशानी है, वही चीज़ है और वो दूसरी जगह पर ले जाए तो वो किसी और चीज़ की निशानी है। जैसे आपको पहले बताया था कि दरख्त, हाँ, ये अलामत है, दरख्त क्या है, अलामत है, ये एक करीना है दरसगाह तक पहुँचने के लिए, यही करीना क्या है यहाँ पर दसगाह के पहुँचने के लिए है। आप बाज़ार जाएंगे तो वहाँ आप किसी सिनेमा घर के सामने अगर दरख्त लगा हुआ है तो वहाँ कोई पूछे तो कहें जी फला जगह पर जाएंगे एक दरख्त लगा हुआ है, उसके दाएं तरफ आएंगे तो आपको आपका ठिकाना मिल जाएगा। ऐसे ही है, तो दरख्त यहाँ पर है, हाँ, ये यहाँ के लिए वज़ई नहीं है, बस वैसे ही बन गया, हमने मुतय्यन कर लिया। वहाँ पर दरख्त है वो वहाँ पर भी मुतय्यन वो वैसे ही हो गया, कोई यकीनी नहीं है, जहाँ पर दरख्त हो वहाँ पर उसके नीचे क्या होगी, कोई दरसगाह होगी, तो ये वज़ई चीज़ नहीं है। तो दो चीज़ें अलग अलग हैं, करीना अलग है और एराब अलग है, और ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि एक चीज़ दूसरी चीज़ पर दलालत करने के लिए मुतय्यन की गई हो और वो उसके लिए वज़ा की गई हो और फिर उस मौजूआ चीज़ के लिए वो दलालत का जो है वो एराब का लफ्ज़ दे दिया जाए या फिर उस मुतय्यन चीज़ को करीना कहा जाए, ऐसे नहीं होता। ऐसा कभी भी नहीं होता किसी चीज़ पर दलालत करने के लिए जब दूसरी चीज़ को वज़ा किया जाता हो तो वो जो वज़ई चीज़ होती है उसको करीना नहीं कहते, उसको करीना का लफ्ज़ नहीं दिया जाता। तो ये इस बात की दलील है कि करीना अलग है और एराब अलग है, इस वजह से दोनों को जिक्र किया। करीना का इतलाक एराब पर नहीं हो सकता। देखें वल करीना, तो और करीना भी मुंतफी हो जाए, आये अल अमरु दालु अलैहिमा, यानी वो अमर वो बात जो दलालत करने वाली हो अलैहिमा उन दोनों पर, किन दोनों पर, फ़ाइल के फ़ाइलियत और मफ़ूल की, ला बिल वज़ई, दलालत तो करे लेकिन कैसे, वज़ा के साथ ना हो, इज़ ला युअहदु, इसलिए कि ये मालूम नहीं है, ये आम चलने वाली बात नहीं है, इस ये मालूम नहीं है, अन युतलका कि इतलाक़ किया जाए, अलामा वज़िया बि इज़ाई शैइन, उस चीज़ पर जो किसी एक चीज़ के मुकाबले में वज़ा की गई हो, अन्नहु करीनतुन अलैहि, कि ये उस पर करीना है, एक चीज़ को दूसरी चीज़ पर दलालत करने के लिए वज़ा किया गया हो और फिर उस वज़ा शुदा चीज़ को यूँ कह दिया जाए अन्नहु करीनतुन अलैहि, कि ये उस पर करीना है, ऐसे कभी भी नहीं बोला जाता, ये आम उर्फ ही नहीं है। एक चीज़ दूसरी चीज़ पर दलालत करने के लिए वज़ा हो तो उसका मुस्तकिल नाम होता है, उसको करीना नहीं कहते। तर्जुमा दोबारा देख लें, अयल अमर उद्दाल अलैहिमा, यानी वो अमर जो दलालत करने वाला है उन दोनों पर, ना कि वज़ा के एतबार से, इज़ला युअहदु, इसलिए कि ये मारूफ नहीं है, मालूम नहीं है, अन युतलका कि इतलाक़ किया जाए, अलामा वज़िया भी इज़ाइशन, उस चीज़ पर जिसको किसी और चीज़ के मुकाबले में वज़ा किया गया हो, अन्नहु करीनतुन अलैहि, कि ये उस पर क्या है, करीना है, ऐसा कहना मालूम और मारूफ नहीं है। अब आगे उस एतराज़ को भी जिक्र किया, फ़ला यरिदु अलैहि, तो उस पर ये एतराज़ वारिद नहीं होता, अन्न ज़िक्र अल एराबी, कि एराब को ज़िक्र करने की मुस्तग़नन अनहु, उससे इस्तग़ना है, उसकी कोई हाजत और ज़रूरत नहीं है, इज़ अलकरीना, तो इसलिए कि करीना शामिल है, लहू उसको, यूँ एतराज़ करना नहीं बनता। ठीक हो गया, दोबारा देख ले, फ़ला यरिदु अलैहि, उस पर ये एतराज़ वारिद नहीं होता, अन्न ज़िक्र अल एराबी मुस्तग़नन अन्हु, कि एराब को ज़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इज़िल करीना तो शामिलतुन लहू, इसलिए कि करीना उसको शामिल है। आगे करीना की तकसीम बयान फरमाई है कि वो लफ्ज़ी भी हो सकता है, मतलब लफज ऐसा हो जो दलालत करे या कोई माना हो, जैसे ज़रबत मूसा हुबला, देखिए मूसा और हुबला में दोनों इसम मकसूर है, दोनों का एराब जो है वो क्या है, वो तकदीरी है, दोनों में फ़ाइल बनने की भी सलाहियत
है, दोनों फाइल भी बन सकते हैं, तो वो सारी बातें पाई जा रही हैं। लेकिन ज़रबत का जो लफ्ज़ है वो क्या है? वो मुअन्नस है। ज़रबत का मुअन्नस होना इस बात की दलील है कि जो फाइल होगा वो क्या होगा? वो मुअन्नस होगा। तो मूसा और हुबला में मुअन्नस पर दलालत करने वाला कौन है? बोले हुबला है। तो लिहाजा ये एक करीना हो गया, लफ्ज़ों में मौजूद है। इसी तरह दूसरा करीना है मानविया, अकलल कुम्मसरा यहया। ये जो कुम्मसरा का लफ्ज़ है, अमरूद को या नाशपाती को बोलते हैं, तो आप कहते हैं अकलल कुम्मसरा यहया। कुम्मसरा और यहया दोनों इसम मकसूर है, दोनों का इराब जो है वो क्या है? वो तकदीरी है। तो यहाँ पर आप कह दें कि अकलल कुम्मसरा यहया, हाँ अमरूद ने मौलाना यहया साहब को कहा लिया, क्या कर लिया? तो ये कोई आसान बात है? बोलो, ऐसे हो सकता है? तो ये जो ज़ात है दोनों की ज़ात ऐसी है कि एक में फ़ाइल बनने की और दूसरे में मफ़ूल बनने की सलाहियत है। तो ये एक मानवी करीना है, लफ्ज़ी नहीं है। दो इसकी किस्में, औ कानल फ़ाइल मुज़मरन मुत्तसिलन, या वो फ़ाइल ज़मीर मुत्तसिल हो। काना के बाद ये अलफ़ाइल का लफ्ज़ निकाला है, क्यों निकाला? काना के अंदर ज़मीर का तायुन करने के लिए। औ काना मुज़मरन मुत्तसिलन, ये मतन है, उसके बाद लगा दिया अलफ़ाइल का लफ्ज़, तो ये काना के अंदर ज़मीर का तायुन किया है। बारिजन का ज़रबत ज़ैदन औ मुस्तकीनन, जब यूँ कह दिया कि ये फ़ाइल ज़मीर मुत्तसिल हो, जब क्या कह दिया? फ़ाइल ज़मीर मुत्तसिल, तो मुत्तसिल किसको कहते हैं? जिसको हम जोड़ लेते हैं, फ़ला फ़ला के मुत्तसिल है, ये चीज़ उसकी मुत्तसिल है। तो मुत्तसिल किसको बोलते हैं? जो ज़ाहरी तौर पर दो चीज़ें आपस में मिलती हैं। और ज़मीर की दो किस्में हैं, एक जो है वो मुस्ततिर है और एक बारिज है। तो मुस्ततिर का तो कोई वजूद नहीं होता। आप कहते हैं ज़ैदुन ज़रबा, क्या कहते हैं? ज़ैदुन ज़रबा। अब ज़रबा के अंदर हुआ ज़मीर है, इसका कोई ज़ाहरी वजूद है जिसको जोड़ा जाए? बोलें तो मुत्तसिल के लफ्ज़ से ये शायबा हो सकता था कि शायद ये ज़मीर जिसकी बात हो रही है ये सिर्फ बारिज शक्ल में हो, जिसका ज़ाहरी वजूद होता है, जो अंदर ज़मीरें होती हैं, जैसे ज़रबत में हिया होता है, ज़रबा में हुआ होता है, शायद वो इस हुक्म में शामिल हो ना हो। शायबे की समझ आ गई जब मातिन ने यूँ कह दिया कि जब ज़मीर मुत्तसिल हो, मुत्तसिल के लफ्ज़ से ये बात समझ में आई कि जी वो ज़मीर ऐसी होनी चाहिए जिसका फ़ाइल के साथ ज़ाहरी तौर पर इत्तिसाल हो। अब ज़ाहरी तौर पर जो इत्तिसाल है वो कौन सी ज़मीर की हो सकती है? ज़मीर बारिज की हो सकती है, ज़मीर मुस्ततिर की तो हो नहीं सकती। एतराज़ की समझ आ गई। शारह ने जवाब दिया कि नहीं जी, यहाँ पर वो वाली जो ज़ाहरी इसका माना है मुत्तसिल का, वो मुराद नहीं है, बल्कि यहाँ पर गैर मुस्तकिल मुराद है। क्या मुराद है? गैर मुस्तकिल, यानी वो जो अलग से ज़मीर होती है वो वाली ना हो, जैसे अंता हुआ हुमा हुम, ये वाली सूरत ना हो, बल्कि वो फ़ेल के साथ उसका जो है वो क्या हो? वो फ़ेल के साथ हो। अब फ़ेल के साथ होने की दो शक्लें हैं, वो ज़ाहरी तौर पर हो वो भी शामिल है, और जो ज़ाहरी तौर पर नहीं है मुस्ततिर शक्ल में है उसको भी शामिल है। तो क्या फ़रमाया? मुत्तसिलन बिलफ़ेल, ये बिलफ़ेल का लफ्ज़ ज़िक्र किया, मुत्तसिलन का सिला है। ये क्या है? बिल मुत्तसिलन के बाद लफ्ज़ क्या निकाला शारह ने? बिलफ़ेली। तो बिलफ़ेल का लफ्ज़ क्यों ज़िक्र किया? ये मुत्तसिलन का सिला है। आगे वो बात ज़िक्र कर दी, बारिजन, चाहे वो मुत्तसिल बारिज शक्ल में हो, जैसे ज़रबत ज़ैदन औ मुस्तकिनन, या फिर वो पोशीदा शक्ल में हो, जैसे ज़ैदुन ज़रबा ग़ुलामहू, ज़ैदुन ज़रबा ग़ुलामहू। आगे मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बिशर्ति अन यकून अल मफ़ऊल मुतअख़्खिरन अन अल फ़िअल लिअल्ला यंतक़िद बिमिस्ल ज़ैदन ज़रबत, से एक एतराज़ है। एतराज़ यह है, आप लोगों ने बताया कि जब फ़ाइल ज़मीर मुत्तसिल हो तो फिर मफ़ऊल को बाद में ज़िक्र करना ज़रूरी है। फ़ाइल तो मुत्तसिल हो गया, तो फ़ाइल पहले हो गया और मफ़ऊल, ये एक मिसाल है ज़ैदन ज़रबत। क्या मिसाल है? ज़ैदन ज़रबतु। अब देखिए ज़रबतु का फ़ाइल ज़मीर मुत्तसिल है, लेकिन ज़ैद फिर भी पहले आ गया, पहले आ गया ना। आप लोगों ने क्या पढ़ा कि जब फ़ाइल ज़मीर मुत्तसिल हो तो मफ़ूल कहाँ पर होगा? फ़ाइल के बाद होगा, फ़ाइल से पहले
नहीं होगा। और ज़ैदन ज़रब तो में क्या है, फ़ाइल ज़रब तो में तय मज़मूमा है और वो ज़मीर मुत्तसिल है, लेकिन जो मफ़ूल है वो फिर भी पहले आ रहा है। एतराज़ की समझ आ गई। उसका जवाब ये है कि जी ये एक शर्त है, और वो शर्त ये है कि जो मफ़ूल हो वो फ़ेल से पहले ना चला जाए, क्या ना करे, मफ़ूल हो वो फ़ेल के बाद रहे, फ़ेल से पहले ना चला जाए। अगर बिलफ़र्ज़ वो फ़ेल से भी पहले चला गया तो फिर यहाँ पर मफ़ूल की तकदीम हो सकती है, इसमें फिर कोई हर्ज वाली बात नहीं है। बात समझ आ गई। तो शर्त क्या है कि जो मफ़ूल है वो फ़ेल के बाद हो तो फिर उसका जो है वो तकद्दुम ज़मीर मुत्तसिल से नहीं हो सकता, लेकिन अगर वो मफ़ूल कहाँ पर चला जाए, वो फ़ाइल से भी पहले और फ़ेल से भी पहले चला जाए, तो ऐसे सूरत हाल में फिर उसका तकद्दुम जायज़ है, इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है। देखें बिशर्ती अन्यकून अलमफ़ूलू, इस शर्त के साथ कि मफ़ूल मुतअख़्खिर हो अनिल फ़ेली फ़ेल से, लिअल्ला यंतक़िज़ा, ताकि ये कायदा ना टूटे, ज़ैदन ज़रबतु जैसी मिसाल से। दोबारा बिशर्ती अन्यकूना, इस शर्त के साथ कि मफ़ूल मुतअख़्खिर हो फ़ेल से, फ़ेल के बाद हो, हाँ फ़ेल से पहले ना जाए, जैसे लिअल्ला यंतक़िज़ा, ताकि ये कायदा ना टूटे, ज़ैदन ज़रबतु जैसी मिसाल से। चले याद करें।